ये हमारा हॉनर का 7A है, इसकी हम FRP हटाएंगे। सबसे पहले वाईफाई कनेक्ट करेंगे। यहाँ आपको अपना वाईफाई का पासवर्ड डालना है, शो पे करना है, प्रॉक्सी पे क्लिक करना है, मैनुअल पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको डालना है प्रॉक्सी में abcd.com। नीचे लिखना है 1 2 3 4, कनेक्ट करना है, नेक्स्ट करना है। ओके क्लिक करना है, फिर नेक्स्ट क्लिक करना है। ओके क्लिक करना है। ये हमारा एरर आ चुका। जब तक आपका 2 से 3 बार करेंगे आपका ये एरर आ जाएगा। इस एरर पर क्लिक करने के बाद फर्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, लैन मोड करेंगे, नेक्स्ट करेंगे, एंग्री करेंगे। कुछ टाइम लेगा हमारा लोडिंग होने में। यस करना है हमें, इंडिया सिलेक्ट करना है अपना, इंग्लिश। आगे बढ़ाना है हमें, स्टार्ट पे क्लिक करना है, सेटिंग करनी है, सेटिंग में जाना है, बैक आ जाना है।
तो उसकी मेल आईडी उसके नंबर से बनी होगी, तो तू उसे फॉरगेट तो कर सकते हैं। नंबर से नहीं है। हाँ भैया, गोबर है फिर तो। अभी बहुत कुछ जानने को रह गया, बहुत सारी चीज़ें करनी है। सेटिंग पे क्लिक करना है, अलाउ कर देना है। अलाउ करना है, कैंसिल करना है, दोबारा बैक जाना है। उसे अगर जीमेल आईडी का पता होता तो मैं इतना बड़ा पागल तो नहीं, मैंने किस लिए पूछा उससे जब नहीं कुछ हो रहा था। तो मैं कह दिया ईमेल था। आईडी भी कंफर्म नहीं हो उसे, प्लस पासवर्ड भी याद नहीं है। ईमेल आईडी है या ठीक, तो पासवर्ड नहीं याद है उसे, नंबर से बना नहीं रखा, कहाँ से होगा। बता, इतना टाइम चल लगा दिया। क्या उससे नहीं हो रहा? नहीं, क्या क्या बोला उसने? कुछ नहीं बोला। होगा नहीं होगा? वो तो सब है बादशाह। अलाउ क्लिक करना है, उसके अलाउ। पास भी इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है। पहले यहाँ MDM पे लॉक सर्च हटाने का, जी जी लिख के नए देखेंगे। मॉडल है ना, नए मॉडलों का सॉल्यूशन नहीं है MDM लॉक हटाने का, समझा। यहाँ पे हॉटलाइन सर्च करेंगे, हॉटलाइन पे क्लिक करेंगे, कॉलिंग के मेथड पे क्लिक करेंगे, एरो पे क्लिक करेंगे, सर्विस पे क्लिक करेंगे, जीमेल पे दबाए रखेंगे थोड़ा देर। ये हमारी जीमेल आईडी खुल के आ गई। नोटिफिकेशन में जाना है हमें, बैक आना है परमिशन से, नोटिफिकेशन में क्लिक करेंगे, मोर सेटिंग पे क्लिक करेंगे, थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, मैनेज अकाउंट में क्लिक करेंगे, अलाउ सेटिंग पे क्लिक करेंगे। सिस्टम में आएंगे, अबाउट फ़ोन पे क्लिक करेंगे, बिल्ड ऑप्शन डबिंग करेंगे, बैक जाएंगे, रीसेट में जाएंगे, रीसेट ऑल सेटिंग पे क्लिक करेंगे, रीसेट ऑल सेटिंग क्लिक करेंगे। हम्म, बैक जाएंगे, बैक जाएंगे,
सिस्टम में जाएंगे, अबाउट में जाएंगे, बिल्ड ऑप्शन दोबारा क्लिक करके चेक करेंगे। हमारा अभी भी डबिंग नहीं ले रहा है। एक बार और रीसेट ऑल सेटिंग क्लिक करके देखेंगे। डिस्प्ले के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, होम स्क्रीन पे जाएंगे, दूसरे होम स्क्रीन पे क्लिक करेंगे। ये हमारी दूसरी सेटिंग में जाएंगे, सिस्टम में जाएंगे, अबाउट में जाएंगे, बिल्ड ऑप्शन पे दोबारा क्लिक करेंगे। डेवलपर ऑप्शन हमारा खुल चुका है। बैक जाएंगे, डेवलपर ऑप्शन में जाएंगे, OEM अनलॉक करेंगे, एनेबल करेंगे, बैक जाएंगे, फिर दोबारा डेवलपर ऑप्शन में जाएंगे, चेक कर लेंगे OEM अनलॉक हुआ नहीं हुआ, हमारा हो चुका है। बैक जाएंगे, रीस्टार्ट करेंगे फ़ोन को। ये हमारा फ़ोन चालू हो चुका है। लेटर करेंगे, ये देख सकते हैं आप हमारा सक्सेसफुली FRP हट चुकी है, हमारा फ़ोन अनलॉक हो चुका है। आपको हम मॉडल दिखा देते हैं। ये हमारा ऑनर का 7A है, एंड्रॉयड वर्जन 8.0 है।